हेलो गाइस, तो आप देख रहे हैं वीरू पत्ती मिस्त्री। देखिए इधर मदन जी है घुघाड़े एकदम चाय पी रहे, और उधर परशुराम जी है अपना अपना काम में सब व्यस्त है। ये वेल्डिंग करेंगे पत्ती में, कैसे किया जाता है वेल्डिंग आप देखिए वीडियो को पूरा। और उधर परशुराम जी तो अपना काम कर रहे, मदन जी अपना काम कर रहे, गब्बर जी भी अपना काम कर रहे, और उधर कारू मिस्त्री है वो भी अपना काम कर रहे, अमित जी भी है वो भी अपना काम कर रहे, खान साहब है वो भी अपना काम कर रहे, कृष्णा मिस्त्री है वो भी अपना काम कर रहे। इधर परशुराम जी अपना पत्ती में कई छेदा कर रहे, इधर गबर मन्नू मिस्त्री अपना काम कर रहा है। देखिए अपना मदन जी उठ गए और धनाधन मार रहे। देखिए कैसे पत्ती को हाई किया जाता है, पिकअप वैन का पत्ती है देखिए।